अधिकतर लोग खराटों को एक साधारण प्रक्रिया समझकर टालते हैं, पर खराटे स्लीपिंग डिसऑर्डर का हिस्सा भी हो सकता है। इसीलिए आज हम आपके लिए लाए हैं खराटों से बचने के उपाय। खराटे क्या है? सोते समय गले के पीछे का हिस्सा थोड़ा संकरा हो जाता है। ऐसे में ऑक्सीजन जब संकरी जगह से अंदर जाती है तो आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होते हैं और इस वाइब्रेशन से होने वाली आवाज को ही खराटे कहते हैं। रात को सोते समय रोगी इतनी तेज आवाज निकालता है कि उसके पास सोना बिल्कुल मुश्किल हो जाता है। तो आइए हम आपको बताते हैं खराटों का इलाज। रात को सोने से पहले 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच नमक डालकर गरारे करके सोएं। इससे भी सांस की मांसपेशियां मुलायम होती है व मुंह का जबड़ा खुला रहता है। रात को सोने से पहले 1 चम्मच शहद खाकर सोने से भी खराटों में आराम मिलता है। वह दिन में भी रोगी को 2-3 बार शहद का सेवन करना चाहिए। ये खराटों की मेडिसिन के रूप में काम करती है। 2 लहसुन की कली के छोटे टुकड़े कर लें, वह सरसों के तेल में डालकर गर्म कर ले। जब लहसुन के टुकड़े लाल हो जाएं, तो इस तेल को रोजाना रात को सोने से पहले छाती व गले पर मसाज करें। यह आसान सा खराटे बंद करने का इलाज है। ठंडे प्रकार के आहार से दूर रहें। आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स, ठंडा पानी, फ्रिज में रखी हुई चीजों का सेवन बिल्कुल भी ना करें। इन सभी को खराटों में नहीं खाना चाहिए। अधिकतर जिन लोगों की आदत मुंह खोलकर सोने की होती है, उनको ज्यादा ही खराटे आते हैं। इसीलिए हमेशा मुंह बंद करके सोएं, इससे खराटे नहीं आएंगे। इन उपायों को आजमाकर भी खराटे आने से रोक सकते हैं। खराटों से छुटकारा पाने के लिए अपने सोने के तरीके में बदलाव करना बहुत मददगार होता है। इसके लिए कमर के बल सोने की आदत बनाएं। किसी भी तरह की गोली दवा का प्रयोग बंद कर दें। ज्यादा गोली दवा खाने से खराटे की समस्या पैदा होती है। हो सके तो आप खराटे की दवा भी ना लें। खराटों की समस्या नाक से प्रभावित होती है। इसके लिए आपको अपनी नाक की सफाई करते रहना चाहिए। आप शुरुआत में 1 महीने तक रोजाना जल नीति करें। इससे नाक से जुड़ी सभी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी व खराटों में भी लाभ होगा। रात को सोने से पहले गर्म पानी पीकर सोने से खराटे नहीं आते। गर्म पानी पीने से मुंह व जबड़े सांस की नली खुली रहती है। इससे खराटों की समस्या नहीं होती। उम्मीद है आपको इन उपायों से राहत मिलेगी।